देखिए दोस्तों, ये मेरे पास एक आज टेबल फैन आया हुआ है। इसमें देखिए पावर देने से इसमें हमिंग की प्रॉब्लम आ रही है और ये पंखा घूम नहीं रहा है। तो देखिए मैं पावर देके आपको बताता हूँ। ये देखिए सीरीज़ बल्ब जल जा रही है और हमिंग की दिक्कत है। तो चलिए इसको कैसे रिपेयर करना है, क्या प्रॉब्लम है। जो पंखा है इसका शाफ्ट पूरा जाम हो गया है। इस और भी कुछ दिक्कत हो सकती है, तो हमें इसमें ऑयल डालना पड़ेगा। तो ऑयल को आप घर में कैसे डाल सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। कौन सा ऑयल आपको डालना है वो भी बताऊंगा। वीडियो में बने रहिए, वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए दोस्तों, ये फ़ैन को मैंने पूरा ओपन कर लिया हूँ। ये मैं इसका कॉइल है। तो देखिए ये वाला अगली का जो बुश था वो सैप के साथ पूरा जाम हो गया था। इसको मैंने पेट्रोल से साफ़ करके अभी ईज़ो हो गया है। देखिए अब इसमें देखिए ये वाला जो सेक्शन है, इसमें ये वाला एक देखिए सफ़ेद वाला पट्टी रहता है, इसमें ऑयल डालना पड़ता है। तो देखिए आप खोल नहीं सकते, तो यहाँ ऊपर से आपको थोड़ा थोड़ा करके ये ऑयल आपको डाल देना है और निकाल सकते हैं तो बहुत ही अच्छा है। तो ऐसे ही ऑयल आपको अच्छी तरह से भिगो लेना है। तो ये ऑयल आप कोई भी लॉन्ड्री दुकान में जो इस मशीन रहता है उसमें वो लोग जो ऑयल यूज़ करते हैं वही ऑयल आपको यहाँ पे यूज़ करना है। तो देखिए ये मैंने अच्छे से ऑयल को इस वाला पट्टी को भिगो लेना है। ये ऑयल नहीं रहने से ही ये दिक्कत होता है। यहाँ पे कभी कभी बहुत ज़्यादा घिसने से ये सैप और बुश को चेंज करना पड़ता है, यहाँ से लूज़ हो जाता है। तो इस कंडीशन में ये बहुत ज़्यादा घिसा नहीं है तो ये चल जाएगा। तो देखिए मैं इसको ऑयल डाल चुका हूँ, तो नेक्स्ट आपको फिटिंग करके टेस्ट करके मैं बताऊँगा, देखते रहिए। तो देखिए ये बहुत ही अच्छी तरह से घूम रहा है। ये देखिए अब इसका साउंड भी सुन सकते हैं। देखिए तो ऐसी कोई दिक्कत आपको साथ भी हो तो आपको ये दोनों साइड मैं फिर से दिखा देता हूँ। देखिए ये फ़ैन का इस तरह से आपको खोल लेना है और इधर में इस साइड में ये देखिए इस साइड का ये भाग में आपको इस साइड में देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत वो जो ऑयल बोला आपको दे देना है और इस साइड में थोड़ा थोड़ा ही देना है। कॉइल में चला जाएगा तो आपका कॉइल डैमेज हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करिए।